साहिब जीओ एक ओंकार सतगुर प्रसाद श्री नानक पद पंकज वंदन पद पंकज वंदन सिमरौ अंगद दुख निकंदन गुर अमरदास हृदय नित ध्याऊ जी हृदय नित ध्याऊ श्री गुरु रामदास गुण गा गुर अर्जन विघ्नन के नाशक विघ्नन के ना श्री हर गोविंद सुब सुमत पर का श्री हर राय नमो कर जोरी नमो कर जोरी श्री हर कृष्ण मना बहोरी गुर तेग बहादुर परम कृपाला जी परम कृपा श्री गुरु गोविंद सिंह विशाला तरु तरा तर पुन पुन बंदो बार बार जगदीशा जिसमें अमृत ज्ञान है मानक भगत बैराग श्री गुरु ग्रंथ साहिब उदद बंदो करि अनुरा एकंकार सतगुरु तेह प्रसाद सच होए वाहिगुरु जी की फतेह है विघ्न विनाशन सोए वाहिगुरु जी की फतेह है विघ्न विनाशन सोए वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। पतत पावन भगत वशल कृपा निदान जुगो जुग अटल दस गुरु साहबान दी आत्मिक स्वरूप
ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵੇਲੇ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਆਪ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਔਰ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਵਸਾਏ ਹੋਏ ਚਰਨ ਛੋਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਅਸਥਾਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਸ਼ੇਹਰਟਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿਖੇ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਅੰਤ ਸੰਗਤ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸਭਨਾਂ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਸੇਵਾ ਸਤ ਸੰਗਤ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨ। ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵੇਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਕੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਾਂ ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਲੜੀਵਾਰ ਕਥਾ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹਾਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਭਾਵਨਾ ਸਹਿਤ ਲੜੀਵਾਰ ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਸਰਵਣ ਕਰਕੇ ਲਾਹਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੀਏ। ਚੱਲ ਰਹੇ ਪ੍ਰਸੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜੀਵਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਤ ਵੇਲੇ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਰਵਣ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਹੈ ਔਰ ਉੱਥੇ ਸਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰੀ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਕੱਤਰ ਕਰਕੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਸਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਿਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਆਪ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸਰੀਰ ਛੱਡਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਛੱਡਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਗਤ ਨੇ ਬੜੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਵੈਰਾਗ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਜੋ ਸੰਸਕਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸਿੱਖ ਭਾਈ ਭਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਔਰ ਰਾਏ ਜੋਧ ਸ਼ਾਹ ਵਰਗੇ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹਿ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਿਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬਾਬਾ ਸੁੰਦਰ ਜੀ ਬਾਬਾ ਪਰਮਾਨੰਦ ਜੀ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਪੁੱਤਰ ਬਾਬਾ ਅਣੀ ਰਾਏ ਜੀ ਬਾਬਾ ਸੂਰਜਮੱਲ ਜੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਸਭਨਾਂ ਨੇ ਸਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸਰੀਰ ਦਾ ਹੱਥੀਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਵਾਇਆ ਔਰ ਫਿਰ ਉਸ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਰਾਗ ਹੈ। ਸ਼੍ਰੀ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਛੱਡਾਂਗੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੈਰਾਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਔਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ ਸਿਮਰਨ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤ ਕਰੇ ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਥਾਹ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ ਪਿਆਰ ਹੈ ਹਰੇਕ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਰਾਗ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣਾ ਸੁਭਾਵਿਕ ਹੈ। ਵੱਖ ਵੱਖ ਗੁਰੂ ਕੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਔਰ ਅਨੰਨ ਪਿਆਰੇ ਸਿੱਖ ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਮਸੰਦ ਜਥੇਦਾਰ ਔਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸੈਨਿਕ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸੈਨਾ ਹੈ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਗੁਣ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਪਰਉਪਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ
श्री कीरतपुर साहब जी की पवित्र धरती से नर नारियां हरेक के मन के भारी बैराग है। और सह पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी के शरीर का संस्कार किया गया है। पिछले दीवाना दे विच आपां सरवण किया। आओ इस तो जिहड़ा अगलेरा इतिहास है भावना सहित गुरु के चरणों दे विच बैठ के सरवण करिए जी। एक बारी सारी संगत सत्कार सहित फतेह की सांझ करो जी। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। हरेक भावें कोई पुरश है, सिख है, मसंद है, कोई जथेदार है, योधा है, सारिया के मन क्योंकि पातशाह जी सभना निवाजते हैं, हरेक न सत्कार बख्शते हैं, चाहे कोई व्डे रुतबे वाला है, चाहे कोई गरीब है, चाहे कोई नीवी जात वाला है, तो चाहे कोई इसत्री है, हरेक के नाल सतगुरां का अथाह प्यार है। इस करके दासी दास समूह बरलाप सारे दे मन दे विच वैराग है, नेत्रां दे विचो पानी बह रहा है। ते भावें गुरु के बचना नू याद करते हैं कि सतगुरां ने इस तरह वचन किया सी कि भाई मालक की बंदगी दे नाल सिमरन दे नाल जुड़ना है, पर अपने मन तो अपने मन नू रोकना बहुत औखा है। सतगुरां दे शरीर का संस्कार हो रहा है, सारी संगत भारी बैराग दे विच है, ते सारे पासे करुणा रस, सारे पासे शांति है, सारियां दे चेहरे जिहड़े ओ मरझाए हुए हन। गरीब निवाज सतगुरां दे शरीर दा दिच्छे संस्कार हो रहा है। आस पास सारी संगत वड्डी गिणती दे विच बहुत प्यारे बैठे हन, कुछ खड़े हन, और ये अथा वड्डा जिहड़ा विछोड़ा है ना सहन योग है, और इस नूं सहारना इस नूं सहन करना बड़ा औखा है। सतगुर बिरह ते कष्ट वडेरा वड्डा कष्ट है, जिहदे करके संगतां दे मन दे विच भारी बैराग है। और फिर गुरु का प्यारा सेवक भाई भाना साहब जी, इन्हां ने सारी संगत नूं देखिया, थां थां ते बैठे हुए सारे सतगुरां दे गुणां नूं याद कर रहे हन, बैराग कर रहे हन। भाई भाना जी ने उठ के सारी संगत नूं बेनती की है, भाना साहिब सब समझाए। एक एक गुरु के प्यारे दे कोल गए, जिथे जिथे संगत बैठी है सारे नूं जा करके समझा रहे हन। हे भाई क्यों तुसीं इन्ना बैराग कर रहे हो? सह पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी आप रोक करके गए सन कि सारिया ने मालिक की बंदगी जुड़ना है, सिमरन करना है, बैराग नहीं करना। ठीक है बैराग आता है, तो पर सारे उस मालिक की बंदगी दे नाल सिमरन दे नाल जुड़ो, और इस तरह अपने मन को रोको, और सह पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी के गुणा नू याद करो जी। ते सह पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी गरीबां दे उपर दयालु होने वाले, जीवां दा भला करन वाले, जैसी भी कोई भावना लै करके पातशाह जी दे चरणों दे विच आउंदा है, सतगुरु जी उस तरह की भावना अपने सेवकां दी पूरी करदे हन। और सतगुरु जी गुरु हरगोबिंद साहब जी किते दूर साढ़े कोलों नहीं गए, भाई भाना जी ने सारी संगत नूं समझाया है, वो अज भी साढ़े नाल हन, साढ़े विच हन, और अज भी जिहड़ा कोई भावना दे नाल सतगुरां नूं याद करदा है ना मन दे विच, दिलों जिहड़ा सतगुरां नूं याद करेगा ते सतगुरु जी उहदे सामने हन, उहनूं दीदार देणगे, उहदियां भावना पूरियां करनगे। नित जीवत जिन शक्त बिलंद, जिन्हां दी महान शक्ति है, और जिहड़े पारिपकारी पातशाह जी हन
अगावे तुसी याद करोगे पातशाह जी नू ते सबना दिया भावना पूरिया होनगियां और सतगुरु जी दीदार दे करके दे हाल करनगे। जेड़ा भावना दे नाल सतगुरां नू याद करेगा और जिन्हां दे मन दे विच भारी श्रद्धा होएगी, जेड़ा दिलों पातशाह जी नू मुहब्बत करेगा ना, सतगुरु जी पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी उन्हां तों दूर नहीं होणगे। और सतगुरु जी प्रगट होणगे, भावना वाले गुरु के सिख अगाम ही दर्शन करया करनगे। ऐसा नहीं है कि सतगुरां दे शरीर दा संस्कार कर दिता गया है, पातशाह जी साडे मनां दे विच हमेशा ही जीवत हन। जिहड़ा जिहड़ा कोई भावना दे नाल याद करेगा इस तरह जिस तरह पहला पातशाह जी दीदार दे करके निहाल करते सन, उस तरह अगाह भी कोई भावना वाले जिहड़े प्यारे हन उन्होंने दीदार होंदे रहणगे। और जिहड़ा कोई जिस तरह की जाचना करता सीगा पहला भी पातशाह जी उस तरह दियां बख्शिशां करते सन। और हे गुरु के सिखो, बाबा बुढ़ा साहब जी के सपुत्र भाई भाना जी सारी संगत नूं संबोधन कर रहे हैं, अगामी जेकर तुहाडी भावना सच्ची होई ना, जिहड़ा भावना दे नाल पातशाह जी नूं याद करेगा छेवें पातशाह जी नूं, और अगामी उन्हां दियां भावना अवश्य पूरियां होणगियां, सतगुरु जी उस तरह ही बख्शिशां दे करके निवाजणगे। और जिहड़ा सिख गुरु दे नाल प्रेम करदा है और सतगुरां नूं हिरदे दे विच याद रखदा है वो कदे भी शोक नहीं करता। नह कीजै कह लगे तिन को शोक कहाँ उदार, हे भाई उन्हां नूं कादी चिंता, उन्हां दे मन दे विच कादा ये दुख, क्योंकि पातशाह जी मना दे विच हमेशा ही जिउंदे हन, हमेशा ही नाल हन। और इस ढंग दे नाल भाई भाना साहब जी ने संगत नूं गुरु घर के प्रचारक सेवादारा नूं और गुरु के सैनापति योधिया नूं और बेअंत नर नारियां जिहड़े नगर के बहुत दूरों संगत आई है सारियां दे कोल जा करके भाई भाना साहब जी ने सारियां नूं धीरज दिता है। हे भाई अगे तो इस तरह जिहड़ा शोक है नहीं करना, सतगुरु जी भी रोके गए सन और सारे मालिक की इबादत दे विच सिमरन दे विच लीन हुई है जी। और ऐसा नहीं है कि जिस तरह कोई संसार दे विच रिश्तेदार साख संबंधी भैन भाई जदों कोई संसार तो जाता है तो सारे लोग वैराग करते हैं, वैराग आउंदा भी है जदों कोई परिवार दे विचों जीव चढ़ाई करता जाता है तो उदों रोंदे धोंदे हैं लोग सारे। पर यह पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी कोई साधारण कोई आम परिवार का ही हिस्सा नहीं सन, गरीब निवाज पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी आम साधारण पुरशां की तरह नहीं हैं जिहड़े जन्मे तो चले गए। सतगुरु जी तो आप खुद निरंकार हैं, अपर लोग जग के हुए जैसे तसा गरीब निवाज पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी परमेश्वर का स्वरूप हैं और आम साधारण लोगों की तरह नहीं जानना है। और गरीब निवाज पातशाह जी नूं अपने हिरदे दे विच याद करो, सतगुरु जी प्रगट हुंदे हन, आम साधारण पुरश की तरह नहीं हन। और इस तरह प्यार दे नाल सारी संगत नूं जिथे सतगुरां दा शरीर दा संस्कार हो रहा है सारी संगत भारी बैराग कर रही है, बाबा बुढ़ा साहब जी ने सारियां नूं बेनती की उत्थों उठाया है और एक एक जथे दे कोल संगतां दे कोल वक्रे वक्रे पासे गए हैं, सारियां नूं जिहड़ी संगत भारी वरलाप कर रही है रो रही है बैराग कर रही है सारियां नूं बाबा बुढ़ा साहब जी दे सपुत्र ने हटा दिता है। और सत्तवें पातशाह जिन्हां नूं अगले गुरु थापिया गया है छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी वल्लों उन्हां नूं भी
भाई भाना साहब जी ने चरणा दे जा करके बेनती की। सतगुर कह लगे श्री हर राय सो प्रथम उठाए। सतगुरां नूं बेनती की और गरीब निवाज सतवें पातशाह गुरु हर राय साहब जी उस जगह तो सब तो पहला उठ के गए हैं और उन्होंने नाल ही सतगुरां छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी सपुत्र बाबा सूरजमल जी और गुरु तेग बहादुर जी भी उतों उठे। सारी संगत चली है ते प्रेम दे नाल इन्हों भी बेनती की कि हे गुरु सपुत्र तुसी भी चलो आओ मालिक की कीर्ति करिए। परमात्मा की बंदगी दे विच लीन होई है जैसा गुरु पिता का हुक्म सीगा छेवें पातशाह जी जैसा सानू उपदेश दे करके गए सन कि भाई वरलाप करन दी बजाए मालक दा कीर्तन करियो सिमरन करियो भगती करियो। आओ गुरु दा जैसा हुक्म है उस मुताबक संगत विच बैठीए गुरु की संगत करिए गुरु के बचन विलास गुण पारिपकार याद करिए जी। और फिर सतगुरां दे शरीर दा संस्कार करन तो बाद सारी संगत श्री गुरु हर राय साहब जी गुरु सपुत्र बेअंत भावना वाले सिख सारी संगत ने जा करके इशनान कीता है और आपस दे विच गरीब निवाज गुरु के सिख इस तरह विचारा कर रहे हैं। बेअंत गुण छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी दे याद कर रहे हैं ते सारे इशनान करन तो बाद संगत जिथे वड्डा दीवान सजिया है उत्थे संगत आ आके बैठती जा रही है। अमृतमई गुरबाणी का कीर्तन हो रहा है गुरु के सिख शब्द का गायन कर रहे हैं। कर मज्जन को लाए दीवान वड्डा जिहड़ा दीवान वह लाया गया है और वैरागमई शब्दों का शांतमई शब्दों का अमृत पिना जो कीर्तन है गुरु के प्यारिया ने गाया है। सारी संगत जुड़ी है और फिर कड़ा प्रसादी देगा तैयार करवाई गई है। गुरु के सिखा ने कुछ समा गुरबाणी के शब्दों का जाप किया है अमृतमई गुरबाणी का कीर्तन होया है। कड़ा प्रसादी देख वड्डे रूप दे विच तैयार करके गुरु के सिख लै करके आए हैं ते अरदास करन तो बाद वड्डी गिणती दे विच जिहड़ी संगत बैठी है सारयां दे विच प्रसाद वरता दिता गया है और कहन लगे कि फिर बाद विच बाकी भी जिहड़ी सिख संगत है होर सारे सभा दे विचों आए हैं और फिर कुछ समा बैठ करके कुछ जिहड़ी संगत है अरदास हुई है नेड़े नगरां वाली कुछ संगत अपने अपने टिकाणियां ते पहुँच रही है। पंचम सवा जाम दिन चरे और गरीब निवाज सहि पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी का कहन लगे कि सवा जाम सवा पैर जदों चढ़ गया सी दिन उस वेले सतगुरां दे शरीर का संस्कार कर दिता गया है और सारी संगत ने बैराग दे नाल भावना दे नाल इस वेले ऐसे समय दे विच हाजरी भरी है पातशाह जी दे गुणा नूं याद कीता है और जे गुरु का प्यारा सिख कोई समझावे कोई भाई भाना साहब जी वर्गा सेवक होवे ना ते जे ओ प्रेरणा दवे सारी संगत नूं समझावे। कवि जी लिखते हैं जे सिख मुख सबन समझावे जे मुखी सिख कोई सत्कारयोग सारियां नूं प्रेरणा देवे ते उस दे मुताबक कहण दे अनुसार चलण दे नाल सारा जिहड़ा शोक है खत्म हो जाता है। जैसे संगत बैराग कर रही सी
बेअंत गुरु के प्यारे बैराग सीगा। भाई भाना जी ने जा जा के बेनती की है और उन्होंने बेनती मानते हुए सारे आ करके बैठे हैं। फिर अमृतमय गुरबाणी का कीर्तन की आरंभता हुई है तो सारे शब्द के नाल जुड़ गए हैं। जेडे लंबे समय तो बैठे उत्थे वरलाप कर रहे सन वह संगत विच आ करके फिर शब्द के नाल जुड़ गए। इस तरह जदों कोई गुरु का प्यारा समझाउंदा है तो सारी संगत उन्होंने मुताबिक चलती है, चिंता भी खत्म होंदी है और इस तरह गुरु की जिहड़ी मर्यादा है वह भी निभदी है, मर्यादा के अनुसार चलिया जाता है। भावना वाले गुरु के सिख जदों प्रेरणा देंदे हन और सह पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी के सपुत्र बाबा सूरजमल जी जिन्हां ने अगे हो करके वड्डे पुत्र का जिहड़ा फर्ज है, वड्डे सपुत्र भावें बाबा गुरदित्ता जी सन पर वो कुछ समा पहला अकाल चलाना कर गए हैं ते ये जिहड़ी सारी किरिया है ये हुण बाबा सूरजमल जी ने अपने हत्थां दे नाल सारे परिवार नूं मुखी सिखां नूं नाल लै करके निभाई है। किरिया रीत सूरजमल सारी सारी किरिया छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी के शरीर नूं सत्कार दे नाल उन्हां दे शरीर का संस्कार किया गया है और जिस तरह छेवें पातशाह जी हुक्म कर गए सन और जिस तरह भाई भाना साहब जी ने प्रेरणा दित्ती और जैसा जैसा अगले जिहड़े गुरु थापे गए सन सह पातशाह धन गुरु हर राय साहब जी जैसे जैसे उन्हां दा हुक्म होया उस तरह सत्कार दे नाल ये सारा कार्य किया गया है। और कुछ कु दिन बाद उस जगह तो जिथे सतगुरां दे शरीर का संस्कार किया गया है उतों गरीब निवाज सतगुरां दे शरीर के जिहड़े फुल सन उन्हां नूं चुनिया गया है और जदों तकरीबन दो को हफ्तियां दा समा बीतिया है 13-14 दिन का जदों समा हुआ है तो सारी संगत एकत्र हुई है। वड्डी गिणती दे चा दो को हफ्तियां बाद सारी क्योंकि दूर नेड़े तो जिहड़ी संगत होर रिश्तेदार साख संबंधी पहुँच जाते सन ते सारे ने फिर एकत्र हो करके अरदास कीती है। अज भी दसां क दिनां बाद जिहड़ा है जदों कोई जीव चढ़ाई करता है तो एक सांझी अरदास श्री अखंड पाठ साहिब जी दे जाप संपूर्ण किए जाते हैं, अरदास हुंदी है। कई बारी कुछ गुरमुख प्यारे पुछते हैं कि ये भाई दसां दिनां दे विच ही करना चाहिदा है, दसां दिनां दे विच ही होना चाहिदा है क्योंकि कईयां दा मन दा ख्याल हुंदा है कि अगां पिछां नहीं कर सकते और कुछ थावां ते दास जदों आपां थोड़ा जिहा मालवे वाले पासे दुआबे वाले पासे जांदे हां तो उधर इस तरह भी चलता है कि जे इस्तरी है तो उहदा भोग कईयां थावां ते 9 दिनां नूं पाया जांदा है तो बंदे दा 10वें दिन, इस तरह के भी कईयां थावां ते ख्याल हन। ए तुसीं अपने अनुसार हिसाब किताब ला करके दिनां दा जदों वेल होवे जदों सारे आ सकते हैं, कोई 8 दिन भी रख सकता है, 10 दिन भी रख सकता है, 12, 15, 17 दिन, 20 दिन, जदों भी तुहाडा समें दे हिसाब दे नाल लग आप जदों भी इस तरह कोई परिवार दे विच घटना वापरदी है तो ऐसा नहीं है कि 10वें दिन दे विच ही भोग पाउणा चाहीदा अगों पिछों, नहीं। ये भाई जिहड़ी गुरु की मर्यादा है, सिख मर्यादा है, उहदे विच इह नहीं है कि जां किते भी कि 10 दिनां दे विच ही भोग संपूर्ण होना चाहीदा है। अपने दिनां दा हिसाब किताब ला करके जिहड़ा दिन चंगा लगे वेल होवे जां सारे साख संबंधी पहुँच सकन उसे दिन ये जिहड़ा अंतम अरदास रखी जा सकती है। हुण सह पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी जदों दो कु हफ्तियां दा समा लंघिया है फिर सारी संगत फिर भारी गिणती दे विच
एकत्र हुई है और कहन लगे कि फिर अनेक भोजन अनेक प्रकार कराए, अनेक तरह के भोजन बेअंत गरीब लोग पहुँचे, सतगुरां नू याद करते हुए बेअंत सिख पहुँचे, संगत पहुँचियाँ, वड्डी गिणती दे संगत हाजिर हुई है। तो फिर वड्डी गिणती दे विच सारी संगत वास्ते प्रशादा भोजन गुरु का लंगर तैयार होया है और सतगुरां नू याद करदिया होया गुरु के परिवार के वलों बहुत वड्डा दान जिहड़ा है कीता गया है। दान सतगुरां नू याद करदिया होया दान कीता गया। फिर दास क्योंकि नाल नाल जिहड़े बचन अज भी कई बार कुछ चल रहा है तो वह भी नाल नाल आपां सांझा करदे हाँ। अज भी जदों कोई परिवार दे विच्चों जांदा है तो उहदे निमित्त मंजा बिस्तरा बर्तन जोड़ा वस्त्र ये सारा कुछ दिता जाता है। तो उहदे पिछे कई बार साडे ख्याल ये होंदे हन जदों आपां कई बार बैठते ना बजुर्गों के कोल जां होर कईआं दे कोल ते वो इस तरह समझा जाता है कि जे ये ना ना करिए जे ये सारा कुछ ना दईए तो जिहड़ा घर दे विच्चों गया है ना परिवार का कोई मैंबर वो फिर घर ही रहिंदा है जां दा ख्याल घर ही रहिंदा है। इस करके मंजा बिस्तरा भी दे दिता जाता है कि हुण उहदा ख्याल भी घर दे विच ना रहे कि नहीं तो उहदा फिर ध्यान घर दे विच ही रहिंदा है तो वह होरना पासे कईआं दा नुकसान हुंदा है वो सुपने दे विच आउंदा है। इस तरह दीआं गल्लां कई वारी कीतीआं जांदीआं हन। जे किसी नूं घर दे विच सुपना भी आ जाए ना तो कई बार बीबियां आख दिंदियां हन मंजा दिता सीगा बिस्तरा दिता सी जोड़ा दिता सी बर्तन दिते सी फलाने थां ते श्राद्ध चल रहे हन प्रशादा भेजिया है जां कोई इस तरह का। देखो भाई ऐसा नहीं है कि ये जिहड़ा मंजा बिस्तरा भेजा जाता जां किसी नूं दिता जाता है कपड़ा दिता जाता है ये नहीं है कि उहदा ध्यान हटदा है ऐसा नहीं है। ये तो इस करके है कि भाई चलो इतने करन दे नाल कुछ दान पुन हो जाता है कुछ सेवा हो जाती है लोड़वंदा दे उपर कुछ दया हो जाती है। इहदा संबंध ये नहीं है कि जे नहीं दिता तो शायद वो जिहड़ी रूह है वह फिर घर दे विच आ जाएगी वापस आ जाएगी फिर मंगेगी आण के जां किसी नूं तंग करेगी परेशान करेगी। तो कई बार उस वेले आ कई थावां ते घरां दे विच भोग पैंदा है ना जदों ते महाराज दा सरूप जदों दसां कु दिनां बाद भोग संपूर्ण हुंदा है ते कई थावां ते दास ने वेख्या है कि जदों ही महाराज दा सरूप नाल लैके जाया जांदा है ते उस वेले नाल ही मंजा बिस्तरा सारा कुछ चुका दिता जांदा है। ते जे किते कोई भुल जावे उदों ना ना खड़िया जावे इक्के दम बजुर्ग कई बार दुआले हो जाते हैं कि भाई आ मंजा बिस्तरा क्यों घर दे विच छड़ दिता है नाल ही लैके जाना सीगा बाद विच नहीं सी खड़ना नाल ही जाना सीगा पता नहीं जे कुछ समा घर दे विच शाम तक जां एक दिन रह गया तो पता नहीं की हो जाना है घर दे विच। नहीं भाई इस तरह का ख्याल नहीं है। ये तो चलो एक अपनी एक जिहड़ा शरीर विछड़िया है उहदे करके क्योंकि उहने कमाई कीती है घर दे विच रिहा है इतने साल दिन रात एक करके तो चलो कुछ दान किया जाता है कुछ लंगर लगाया जाता है भला किया जाता है किसी तो असीसा प्राप्त होन इस करके कुछ ये जिहड़ा दान पुन किया जाता है ये भावना नहीं रखनी कि बाकी ये है कि जथा योग कि जिन्नी किसी की भावना होवे उन्ना ही दान करे जे वध कर सकता है वध भी ये बाकी ये भी नहीं है कि जदों कोई परिवार विछड़दा है जां घर दे विचों जावे तो उदों ही ये चीज़ां दान कीतियां जा सकदियां अगों पिछों नहीं। जदों भी जिथे भी कोई लोड़वंद होवे जिथे कोई कई बार आपां देखदे हां सियालां दे विच कई थावां ते कुछ ऐसे परिवार जां ऐसे लोग हन जिन्हां दे कोल बिस्तरा भी नहीं हुंदा घरां दे विच कोई सड़कां ते सौण वाले कोई स्टेशनां ते सौण वाले कोई किते आ सड़कां ते भी कई बार कई लोग पए हुंदे हन सियालां दे दिनां दे विच उदों जदों कोई लोड़वंद होवे और दान भी उन्हों करो जिहड़ा लोड़वंद है
और उन्हों जो कोई दान करेगा तो वह असीसा देगा। बस असीसा ही वड्डी चीज़ है, आशीर्वाद असीस ही वड्डी चीज़ है। और बेअंत गुरु के प्यारे इस तरह पारी पुकार करके लाह प्राप्त करते हैं। तो इस तरह हुण जदों कुछ को दिन बतीत होए तो श्री कीरतपुर साहब जी की धरती से जिथे सतगुरु छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी ने शरीर छड़िया है ना, उत्थे फिर बेअंत संगत पहुँची है और उन्होंने गुरु के परिवार के वलों अनेक तरह दियां भेटावां दित्तियां गईयां। सतगुर हेत दान बहु कीने और अनेक परोपकार अनेक तरह का दान जैसी जैसी किसी की मनशा है इच्छा है उस तरह का दान दिता गया है। और अनेक तरह के वस्त्र ते शस्त्र भी दिते गए। और एक बेनती दास होर भी करे क्योंकि कई घर जदों विचरीदा है तो कई की ऐसी क्षमता नहीं होंगी, कई बारी वो बहुता कुछ नहीं कर सकते होंगे, पर पहले समयां दे विच भी जदों कोई परिवार दे विच्चों चढ़ाई कर जांदा सीगा ते धार्मिक लोग जिहड़े हुंदे सन जां जिहड़े कह लो तुसी कि किसी भी धर्म दे विच वक्रे वक्रे धर्म सन जिन्ने भी ते उन्हां दे विच जिहड़े भी कोई धार्मिक मुखी हुंदे सन जां जिस तरह की रीत मर्यादा उन्होंने बना दित्ती है उहदे मुताबक फिर वह कहिंदे सन कि इन्ने वस्त्र इन्ने जोड़े इन्ना कुछ तुहानूं दान करना ही पएगा, जे नहीं ना करोगे तो जिहड़ा तुहाडा जीव है उहदी उन्ना चिर मुक्ति नहीं होनी। धार्मिक पुरशां दे वल्लों भी इस तरह कहा जाता सीगा और यह भी कहा जाता सीगा कि जिहड़े फुल चुने गए हैं ये हरिद्वार ही पा के आओगे, इतनी दूर जाना कई दिनों का काम कर छड के फिर उत्थे नाले तां वह फुल पा करके आने ते नाले कई थावां ते जिन्ना जिन्ना किसी ने मंगना उत्थे ते उन्ना उन्ना ही देना पैना कि भाई आ मंत्र पढ़िया जाएगा तुसीं फुल लै करके आयो इन्नी भेटा दियो, किसी ने जिन्नी जिन्नी फिर किसी तो भेटा मंगनी, कई बारी उहदी क्षमता इन्नी नहीं है। पर यह कहा जाता सीगा कि जे नहीं ना इन्ना कुछ करोगे तो तुहाडा जिहड़ा जीव घर दे विच्चों गया है उहदी मुक्ति नहीं होएगी। और कई बारी हैरानी की गल यह भी है कि कई बारी परिवार का मैंबर जिहड़ा उहनूं कई साल बतीत हो जाते सन और कई कई साल घर दे विच कोई जीव है उहनूं चढ़ाई कीते नूं हो गए हन ते कई बारी पिंडां दे विच जिहड़े धार्मिक लोग सन उहनां दे घरां दे विच चले जाते सन कि भाई इस वारी तां तुसीं जिहड़ा तुहाडा घर का परिवार का मैंबर गया सी उहदे संबंध विच सानूं वस्त्र नहीं दे के गए जां तुसीं खाणा नहीं लियांदा भोजन नहीं करवाया ते इस तरह फिर उहदी मुक्ति नहीं होएगी। और कई कई साल जिहड़ा घर दे विच्चों चलिया जांदा सीगा और उहदी मुक्ति दी गल करके ते कई कई लंबे लंबे समय तक उन्हां दे परिवारां नूं कई वारी धार्मिक तौर ते लुटिया जांदा सीगा, ये भी इस तरह चलता सीगा। पर सतगुरां ने वचन किया कि यह नहीं है जिहड़ी सिख मर्यादा उहदे विच यह नहीं है कि जिहड़े फुल है ये हरिद्वार ही पा के आने हन, पहलां लोग जांदे सन पर नहीं, हुण तां यह है कि जिथे भी पानी वगदा होवे जिथे भी पानी इन्हें कि फलानी जगह पर पहुँचना है, गुर मर्यादा दे विच वचन है कि जिथे पानी वग रहा होवे उत्थे ही तुसीं फुल वहा सकते हो रोड़ सकते हो, उत्थे ही एक किसी खास थां ते जाके फुल वहाउण दे नाल मुक्ति नहीं मिलनी। मुक्ति तां जिहो जे बंदे ने कर्म किए हन ना, कर्म जिहो जिहा जीवन निभाया है जिस तरह वह संसार दे विच जिउंदिया रहा है ते उन्हों फल उस तरह का मिलना है। ये नहीं सारी जिंदगी कोई भला काम किया नहीं फल वो जिन्ने मर्जी दूर ले फिरो पर वो गल नहीं बननी। तो दूजे पासे सतगुरां का वचन है कि जे बंदे ने जीवन उच्चा सुच्चा निभाया है उहदी जिंदगी दे विच भले कर्म हन सेवा सिमरन है तो वह मुक्त ही वह तो जिउंदा होया ही मुक्त है, वह तो संसार दे विच रहिंदा ही मुक्त है।
इस करके ये वचन है कि जिहड़ा दान पुन किया जाता क्षमता के मुताबिक कि जिन्ना को कोई कुछ कर सकता है, किसी नूं मजबूर नहीं किया जा सकता, धक्का नहीं किया जा सकता। जे कोई थोड़ा कर सकता है तो थोड़ा करे, जे बहुता कर सकता है तो बहुता करे। ये अपनी जो समर्था है उहदे मुताबिक है। तो दया जां किसी ते किसी का भला, ये तो हरेक गुरु का जिहड़ा सिख है उहदा फर्ज है। हुण गरीब निवाज सहि पातशाह धन गुरु हर गोबिंद साहब जी कीरतपुर साहब जी धरती ते शरीर छड़दे हन, और अनेकां तरह के वस्त्र, और इत्थों तक कि जिवें पातशाह जी खुश हो करके अपने जीवन के दौरान अपने सिखां नूं जोधियां नूं तिखे कीमती सोने की कढ़ाई वाले शस्त्र वंडिया करते सन। सहि पातशाह धन गुरु हर राय साहब जी ने अनेकां तरह के वस्त्र, तो इत्थों तक शस्त्र भी जिहड़े गुरु के प्यारे सिख उन्हां नूं उन्हां दी भावना के मुताबिक जां अपनी खुशी के नाल ये वस्तुआं भेट कीतियां हन। और बेशुमार कीमती तगड़े जिहड़े घोड़े सन वह भी भेटा दे वजो दान वजो दिते गए हन। और कई तरह के गहने सोना इस तरह दिया जिहड़ियां चीज़ां सन वह भी गुरु के सिखां नूं जां गरीबां नूं दान कीतियां गईयां हन। और जैसी समर्था है, जैसी इच्छा है गुरु के परिवार की, उस तरह के बेअंत दान बने, बेअंत पारिपकार, बेअंत भला किया गया है। और हुण सारे गुरु के सिख परिवार, सिख श्रद्धालु जिथों जिथों चल करके आए सन श्री कीरतपुर साहब जी की पवित्र धरती ते छेवें पातशाह जी का हुक्म प्राप्त करके लम्मा समा कीरतपुर साहब जी की धरती ते गुजार के सारे ये अंतम क्रिया वाले कार्ज करके गुरु के प्यारे हुण अपने अपने नगरां नूं स्थानां नूं चले हन। और सहि पातशाह धन गुरु हर गोबिंद साहब जी का सैनापति, जिन्हां नूं पातशाह जी ने जदों याद किया उदों ही गुरु के चरणां दे विच पहुंचिया, और सतगुरां दा संगी बन के वड्डे जंग भी किते, ये भी अपने नगर कांगड़ नूं गया है। और भाई रूपा जी का नगर भी नेड़े ही है, जिहड़ा गुरु का अनन प्यारा सेवक है, भाई रूपा जी भी इहदे नाल ही चले हन। और चिरां तों इह गुरु के प्यारे इकट्ठे सन, राय जोध शाह भाई रूपा जी नूं इधरले पास्यों नाल ही लै करके मालवे दे विच्चों आए सन, इकट्ठे आए ते सारे काम कार करके ते हुण वापस परते हन। और जिथों कित्थों गुरु के प्यारे आए सन उधर उधर चल पए हन। और सहि पातशाह धन गुरु हर राय साहब जी जिस तरह का श्री हरगोबिंद साहब जी का सतगुरु श्री गुरु हरगोबिंद साहब जी का संगत भारी सन्मान करती सी, उस तरह ही श्री हर राय साहब जी ने जदों अगले गुरु थापिया गया है तो संगत सतगुरां दे चरणां दे नमस्कार करके वंदना करके और सतगुरां दा ही स्वरूप जानदिया होया सारी संगत आग्या लै लै के अपने अस्थानां नूं वापस जा रही है। और फिर आ करके संगत जाण तों पहलां सतगुरां दे सुपुत्तर बाबा सूरजमल जी श्री गुरु तेग बहादुर जी और बड़े शांत बिरती दे रहण वाले बाबा अणी राय जी सारे नूं संगत मिलदी है। और जिथे जिथे आए उथे उथे सारी संगत पहुंची है जा रही है। और सतगुरां दे गुण पातशाह जी दे पारी उपकार, सतगुरां दा दयालु सुभा और सतगुरां दी वीरता दे अनेकां बचन जिहड़े सन वापस जांदियां होइयां रस्ते दे विच दूर तक सतगुरां दी कीर्ति करदे करदे सारे जा रहे हन। और बाबा धीरमल जी जिहड़े कीरतपुर साहिब जी दी पवित्र धरती ते हन
और जिहड़े सतगुरां दी गुरतक गद्दी तो बिना ही गुरु बन के बैठ गए सन ते संगतां ने बाहर कढ दित्ता सी कीरतपुर साहिब जी दी पवित्र धरती तो और बहुत वड्डी उन्हें बेइज्जती महसूस की है। हुण वह चल के नहीं आया है गुरु अनज पाक कुछ हर खायो और गरीब निवाज सहि पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी तो बाद धीरमाल ने तावी अपने मन नूं धीरज दिता है कि मेरा छोटा भरा क्योंकि धीरमल बाबा गुरदित्ता जी दे वड्डा सपुत्र है और बाबा गुरदित्ता जी दे छोटे सपुत्र श्री गुरु हरराय साहब जी हैं। इतने दे विच चलो खुश हो गया है कि मेरे छोटे भरा श्री हरराय साहब जी गुरता गद्दी ते बैठे हैं और हुण माता नानकी जी सहि पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी दे महल उन्हां दे सुपत्नी मन दे विच विचारदे हन। छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी पति परमेश्वर अखीरले समय शरीर छड्डन तो पहला जिहड़े कुछ बचन करके गए सन माता जी उन्हां वाकां नूं उन्हां बचनां नूं याद करदे हन कि मेरा सपुत्र श्री गुरु तेग बहादुर जी की भी आने वाले समय के वडियाई होनी है और उन्होंने भी बहुत वड्डा सत्कार प्राप्त करना है और माता जी नूं सहि पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी ने आने वाले समय के संबंध में कुछ बचन सहि पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी ने सांझे किए सन और ये भी वचन किया सीगा कि तुसी बाबा बकाला साहब जी की पवित्र धरती ते पहुँचो जाओ और उत्थे शांति दे नाल समा बतीत करो। आने वाले समय दे विच तुहाडे सपुत्र गुरु तेग बहादुर जी की बहुत वड्डी महिमा होनी है और जेकर इत्थे निवास रखोगे ते कई बारी नेड़े रहन वाला बाबा धीरमल ते आपस दे विच शरीका वधेगा कई तरह दीआं विचारां पैदा होणगीआं और बहुता मेल जोल नहीं रखना। जिहड़ा कोई ईरखा करन वाला जां मन दे विच लालच रखदा है जिहदी सोच निर्मल नहीं है उहदे तो दूर रहना ही भला है और गरीब निवाज सहि पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी के जिहड़े बचन सन उन्होंने सच करके मानदिया होया माता जी ने विचार की और इतों जाना ही भला है और ग्राम बकाले की धरती ते वसना सतगुरां दा हुक्म है उत्थे जाना चाहिदा है और सतगुरां दी भी यही सानूं आग्या है और माता जी दे मन दे विच भी ये विचार है कि सानूं हुण इत्थों जा करके बाबा बकाला जी दी धरती ते पहुँचना चाहिदा है उत्थे रहना चाहिदा है सतगुरां दा पति जी दा हुक्म है और सारा समान लोड़ी दियां जिहड़ियां वस्तुआं हन माता नानकी जी ने सारिया चीज़ों की संभाल की है और जितना कुछ चाहिदा है वंड करके जिहड़ा कुछ जरूरी वरतों वाला समान है उन्होंने माता जी ने नाल लिया है और सारी संगत को बाकी जिहड़ा परिवार है उन्होंने मिले हैं। मन दे विच दुख है कि छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी दे समय सारे एकत्र सन एक जगह पर बैठते सन उन्हां दे हुक्म दे विच सारे चलते सन पर हुण वक्रे वक्रे थावां ते जा करके डेरे हो जाणगे। इस तरह माता जी श्री कीरतपुर साहब जी की पवित्र धरती ते जिथे सतगुरां दे चरणां दे विच लम्मा समा रहे बेअंत तरह का आनंद माणिया है जाण तो पहला मन दे विच जिहड़ा दुख है वह सुभाविक ही है जिस जगह पर रहे होण ते उस जगह नूं छड्डन तो पहला वह सारा अखां दे सामने घूमदा है
ते माता जी दे मन दे विच कई तरह दे विचार आए हन। और हुण इकल्ले हो जावांगे, इकल्ले जा करके रहांगे। मन दे विच बार बार विचार करदे हन कि पहला वड्डा परिवार सीगा ते सारिआं दे विच इकट्ठे रहिंदे सीगे, और हुण उत्थे जा करके एकांत विच इकल्ले रहांगे। ए गुरु का भाणा है और इस समें नूं विचारदे हन। और अपने नाल जैसा छेवें पातशाह जी का हुक्म सीगा, उस हुक्म के मुताबिक गुरु तेग बहादुर जी ने उस वेले बाल छोटी अवस्था है ते श्री तेग बहादुर जी गुरु नहीं बने, और सतगुरां नू माता जी ने नाल लिया है। और सतगुरां नू याद करदिया होया, उन्हां दे गुणा दी विचार करदिया होया माता जी उत्थों चले हन। और बेअंत गुरु के सिखां ने आ करके बेनती की है, हे माता जी कुछ समा कीरतपुर साहब जी की पवित्र धरती ते रुको रहो। पर माता नानकी जी ने वचन किया कि पति का हुक्म है, सतगुरु जी हुक्म करके गए सन कि बाबा बकाला जी की धरती ते अगला जिहड़ा जीवन है तुसीं बसर करना है। और बेअंत सिख भावें रोकते रहे हन, पर तावी रथ जिहड़ा है तैयार होया और लोहड़ी का समान रखा गया है। और गड्डियां ते कुछ जिहड़ी समगरी धर के माता नानकी जी कुछ जरूरी जिहड़ा समान वो नाल लिया है। और श्री कीरतपुर साहब जी की धरती तो श्री तेग बहादुर जी और माता नानकी जी छेवें पातशाह जी के महल चले। जदों चले हन ते नेत्रां दे विच्चों वैराग दे नाल जल वह तुरिया, गरीब निवाज पातशाह जी दे चरणा दा ध्यान धरदे हन, वार वार सतगुरां नूं याद करदे सन, हे सतगुरु जी जदों तुसीं इत्थे सीगे और इतने वड्डी रौनक दे विच वड्डे परिवार दे विच रह करके आनंद माणे हन, अज हमेशा तुहाडे नाल रहे। जिथे पातशाह जी जांदे सन वड्डी सैना दे नाल गुरु का परिवार भी चलता सीगा, पर अज इकल्ले जा रहे हन, इस करके भारी मन दे विच बैराग है। और श्री तेग बहादुर जी एक चंचल घोड़े ते सवार हुए हन। और श्री कीरतपुर साहब जी की पवित्र धरती ते लम्मा समा छेवें पातशाह जी के चरणों के गुजारिया है, और सतगुरां ने शरीर छड्डिया, इधर गुरु के परिवार ने भी वह जगह नूं छड्ड दिता है। रस्ते ते पै गए और बाबे बकाले जी की पवित्र धरती ते पहुँचे हन। और उत्थे पहुँच करके माता नानकी जी ने पता है कि सतगुरां दा हुक्म सीगा और इत्थे लम्मा समा हुण तुसीं टिकना है, ते उस मुताबक फिर उत्थे पहुँच के तहां सदन चिनवाए विसाले, सोहणा जिहड़ा नवां घर उत्थे चिनवाया गया है। और इत्थे सह पातशाह फिर धन गुरु तेग बहादुर जी लम्मा समा तप करदे हन, लम्मा समा गुजारदे हन, और माता जी भी इत्थे रहिंदे हन, माता नानकी जी। और करियो बास तै समो बितावन, छेवें पातशाह जी का जैसा हुक्म सीगा उस हुक्म के मुताबक इत्थे घर चनवा करके नवा घर बनवा करके इत्थे वासा कीता है। और श्री गुरु तेग बहादुर जी जिन्होंने फिर इस जगह पर बैठ के भारी तप किया, इस अस्थान नूं भागां वाला बना दिता है। और हुण श्री गुरु तेग बहादुर जी उन्हां दी सुपत्नी माता गुजरी जी जिहड़े उस वेले नाल हन, माता नानकी जी माता गुजरी जी श्री तेग बहादुर जी इत्थे फिर टिक गए और लम्मा समा मालक दी इबादत दे विच गुरु तेग बहादुर जी जुड़े रहिंदे हन। और तीनों ही इत्थे फिर सतगुरां दा परिवार आ करके रह रहा है। फिर गुरु तेग बहादुर जी बाबा बकाला साहब जी की पवित्र धरती ते उदों तक रहिंदे हन जदों फिर
दिल्ली की धरती तो अठवें पातशाह श्री गुरु हरकृष्ण साहब जी वचन करते हैं शरीर छड़न तो बाद कि भाई तुहाडा जिहड़ा गुरु है हुण बाबे बकाले की धरती ते है जो आने वाले समय दे विच गुरु नानक साहब जी दे थापे हुए इस धर्म की अगवाई करेगा ते उतना देर हुण सत्तवें सतगुरु जी गुरु पदवी ते बैठे हैं और उन्हां तो बाद अठवें सतगुरां ने गुरता गद्दी ते बैठना है फिर उन्हां दे ज्योति जोत समाउण तक गुरु तेग बहादुर जी उत्थे बैठ के बंदगी करते हैं सिमरन दे विच जुड़े रहिंदे हैं अगले गुरु बनन तक फिर इत्थे ही इन्हां ने छेवें पातशाह जी दे हुक्म दे विच वासा कीता है। इत्थे जिहड़ा अज दा जिहड़ा प्रसंग है उहदी समाप्ति होई है। छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी का लंबे समय तो आपां लड़ीवार इतिहास सरवण कर रहे सी और हुण छेवें पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब जी का जिहड़ा पावन इतिहास है उसकी समाप्ति हुई है। सत्तवें पातशाह धन गुरु हर राय साहब जी का जो पवित्र इतिहास है वह अगलेरे आरंभ होएगा। जैसे जैसे उन्होंने फिर पारी पकार किए जगत जलंधे तारिया संगत का भला किया वो सारा इतिहास गुरु के चरणों में बैठ के आप सरवण करांगे। आप समूह संगत का शुकराना धन्यवाद जी। विचार करद्या बेअंत तरह दियां भुलां हो जांदियां हन। गुरु और संगत बख्शन हार है हुईयां भुलां दी खिमा आओ कुछ कु समा सारी भावना सहित गुरु के चरणों का ध्यान धारदे हुए सरबत दे भले वास्ते चढ़दी कला वास्ते तंदुरुस्तियां वास्ते प्रभु का सिमरन सब ते ऊचा सिमर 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 सुख पावो नानक कै घर केवल नाम। इत्थे तक केवल नाम दी गल है। सिमरत वेद पुराण पुकारन पोथियां नाम बिना सब कूड़ गाली होचियां। नाम ही सब तो महान है सिरमौर है। आओ कुछ कु समा परमेश्वर दे नाम सिमरन दे विच बिरती जोड़िए जी। वाहे गुरु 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 वाहे गुरु
गुरु वाहे गुरु, वाहे गुरु वाहे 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 वाहे गुरु। नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सिख धर्म की हर गतिविधि अते गुरबाणी वास्ते हुने सब्सक्राइब करो गुरबाणी अखंड बाणी, अते नोटिफिकेशन्स वास्ते बैल नूं रिंग करो।